अब तुम्हें क्या हो गया है यार, मुझे बुखार है ड्रामे ना लगा यार, इट्स ऑल इन योर हेड, वी हैव टू रिकॉर्ड अ शो, चलो उठो गेट अप। यार। क्या हो गया? मुझे असल में बुखार है। ये देखो, 101 टेम्परेचर है यार। यार ये बुखार बुखार सब कुछ फैशन में है, जस्ट ट्राई टू थिंक हेल्दी थॉट्स एंड गेट अप, वी हैव टू रिकॉर्ड अ शो। इफ यू आर नॉट फीलिंग वेल, और अगर आपको कोई ये सब कुछ बोले तो कितना इनसेंसिटिव लगे ना। एग्जैक्टली, but how is it any different to how we treat people with mental health illnesses? It's not. Pakistan mein har ek mein se teen naujawan suffers from some form of mental health illness. Lekin kyun kar hum apni bimari thermometer dikha kar prove nahi kar sakte, log isko seriously nahi lete. And that needs to change. Anxiety, depression, bipolar disorder, and post-traumatic disorder are some of the most common mental health illnesses we face in Pakistan. But what is a sensitive and constructive way to talk about it and help people? Let's find out. According to research, Pakistan mein mard mostly suffer from aggression or depression, and women suffer from anxiety and hopelessness, which actually makes a lot of sense if we look at the traditional role of men and women. Yaar hum logo pe kitna pressure dala jata hai, ghar ka pura kharcha uthao, kamzori na dikhao, ghar ka sarbara bano, mard bano, aur hum auraton ko sikhate hain ki bas bardasht karo. Lekin what exactly is anxiety and what is depression? 1 out of 7 people suffer from anxiety. तो क्लियरली ये एक बहुत कॉमन चीज है जिससे किसी को भी शर्मिंदा होने की कोई जरूरत नहीं। ये हमारी बॉडी का नेचुरल रिस्पॉन्स है टू स्ट्रेस। व्हेन फीलिंग्स ऑफ फियर एंड नर्वसनेस बहुत ज्यादा हो जाती हैं, तो हम एंग्शियस हो जाते हैं और हम चीजों के बारे में ओवरथिंक करके अपने आप को परेशान कर देते हैं। एंग्जायटी हम सब लोग कभी ना कभी तो फील करते हैं, बट व्हेन दिस फीलिंग बिकम्स टू इंटेंस एंड इट लास्ट लॉन्गर देन 6 मंथ्स, तो फिर इट बिकम्स एन एंग्जायटी डिसऑर्डर, और इसकी भी आगे से बहुत ज्यादा किस्में होती हैं, जैसे कि जनरल एंग्जायटी, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, पैनिक डिसऑर्डर एंड सोशल एंग्जायटी। एंग्जायटी कैन आल्सो लीड टू डिप्रेशन, बट देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन फीलिंग डिप्रेस्ड एंड हैविंग क्लिनिकल डिप्रेशन। एग्जैक्टली, हम सब कभी ना कभी तो डिप्रेस होते हैं जब कोई सैड मूवी देखते हैं, डॉलर का नया रेट देखते हैं, या अपने एक्स के घर के बाहर शादी की लाइटें देखते हैं। And as sad as that is, it's not clinical depression. Clinical depression can last up to 2 weeks at a time, and it won't go away just because you want it to. Symptoms of clinical depression include low mood, loss of interest in things that you would usually enjoy, bhook zyada ya kam lagna, फीलिंग वर्थलेस या फिर गिल्टी, बहुत ज्यादा सोना या फिर बहुत कम सोना, बेध्यानी या लैक ऑफ कॉन्सेंट्रेशन, लॉस ऑफ एनर्जी, और इन सम एक्सट्रीम केसेस सुसाइडल थॉट्स। बट प्लीज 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 अपने आप को खुद डायग्नोस ना कीजिए, क्योंकि समटाइम्स आवर प्रॉब्लम्स कैन सीम मच मोर इंटेंस देन दे एक्चुअली आर, or much less intense. Isliye it's really important to seek out the help of a mental health professional like her. Hi. Main ek mental health professional hu, a psychologist to be more precise. Par afsos ki baat ye hai ki mere jaise qualified mental health professionals Pakistan mein approximately sirf 500 hain. Statistically that amounts to one mental health professional for every 400,000 Pakistanis. Pakistan has the lowest patient to doctor ratio in the world as far as mental health is concerned. Hamare mulk ke annual expenditure mein se sirf 2.4% is allocated for health, aur usme se bhi sirf 2% goes to mental health. Aur Pakistan mein the only legislation we have that deals with this issue is the Mental Health Ordinance of 2001. Under this ordinance, एक फेडरल मेंटल हेल्थ अथॉरिटी को एस्टैब्लिश किया गया जिसका काम था टू डेवलप मेंटल हेल्थ प्रोविजंस ऑल ओवर द कंट्री एंड इम्प्रूव द स्टैंडर्ड ऑफ केयर। बट अनफॉर्चुनेटली इसमें से कुछ भी नहीं हुआ। बट
हमारे मुल्क में इस मसले को लेके सेंसिटाइजेशन बिल्कुल नहीं है. हमें लगता है कि ज़हनी मसले कोई मसले ही नहीं है. अकॉर्डिंग टू द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन अबाउट 20% ऑफ द वर्ल्ड्स यूथ हैव सम फॉर्म ऑफ मेंटल हेल्थ इशू एंड अनफॉर्चुनेटली अबाउट हाफ ऑफ देम स्टार्ट डेवलपिंग मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर्स बिफोर द एज ऑफ 14. और अगर हम इन मसलों को रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, अपने मुल्क में इन मसलों से डील करने के सिस्टम्स नहीं बनाएंगे, तो हम एक बहुत डेंजरस सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं. अकॉर्डिंग टू अ स्टडी कंडक्टेड बाय द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, मोर देन 15,000 सुसाइड्स आर कमिटेड बाय पीपल अंडर द एज ऑफ 25 एवरी ईयर इन पाकिस्तान. 2018 में चित्राल में 44 सुसाइड केसेस रिपोर्ट हुए थे. मेजॉरिटी ऑफ दीज सुसाइड्स वर कैरीड आउट बाय वुमेन हु वर क्लिनिकली डिप्रेस्ड बट अनडायग्नोस्ड. लेकिन इस इश्यू को एड्रेस करने के बजाय हम सुसाइड के विक्टिम्स को और उनकी फैमिलीज को शेम करते हैं. कुछ देर पहले डॉन ने एक सर्वे किया था जिसके मुताबिक 23.5% पीपल थिंक दैट पीपल कमिट सुसाइड बिकॉज दे आर वीक. बट अकॉर्डिंग टू एक्चुअल रिसर्च बाय प्रोमिनेंट मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स, इट्स रिलेटेड टू बोथ मेंटल हेल्थ इश्यूज एंड एनवायरमेंटल फैक्टर्स. यानी आपका कमजोर या स्ट्रॉन्ग होना हैज नथिंग टू डू विद इट. और इसी सर्वे के मुताबिक 24% ऑफ पीपल डिड नॉट आस्क फॉर हेल्प बिकॉज दे डिड नॉट नो हु टू आस्क हेल्प फ्रॉम एंड 23% ऑफ पीपल डिड नॉट आस्क फॉर हेल्प बिकॉज ऑफ द सोशल स्टिग्मा अटैच्ड विद इट और मोर कॉमनली नोन एज लोग क्या कहेंगे. बट द इशू ऑफ सुसाइड कैन बी रिजॉल्व्ड अगर हम इसको स्टिग्माटाइज ना करें, अगर हम लोगों को आइसोलेट ना करें और उनको उनकी प्रॉब्लम्स के बारे में खुल के बात करने दें. और ज़रूरी नहीं है किसी को बहुत सीरियस मेंटल हेल्थ इश्यूज हो या सुसाइडल थॉट्स हो फॉर देम टू गो टू थेरेपी. थेरेपी कैन हेल्प अस प्रोसेस आवर इमोशंस एंड मेक सेंस ऑफ आवर थॉट्स सो वी कैन डील विद देम इन अ बेटर वे. इसीलिए थेरेपिस्ट के पास जाना कोई भी शर्मिंदा होने वाली बात नहीं. वी बोथ गो टू थेरेपी बट हम ये भी रियलाइज करते हैं दैट गोइंग टू अ थेरेपिस्ट और अ मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल is a privilege because it is expensive. Sadly, humne ek necessity ko ek luxury bana diya hai because not everyone can afford it. Jis tarah physical health ek basic human right hai, usi tarah aajkal ke zamane mein ye service bhi ek basic human right hona chahiye. But for that to happen, first we need to remove it of the stigma attached with it and openly talk about it.